बदलते हुए मौसम में होने वाले नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और गले की खराश का घरेलू बहुत ही मज़ेदार और सस्ता नुस्खा। इसको आप बनाकर एक दफ़ा रख लें और पूरी सर्दियां आप इसको इस्तेमाल करें। उम्मीद है कि आप लोगों को नुस्खा पसंद आएगा। अगर आपको नुस्खा पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अब चलते हैं और मिलकर शुरू करते हैं अपने आज का नुस्खा। इसके लिए आप अदरक लें 2 से 3 इंच का टुकड़ा, फिर आप साथ में एक अदद लीमू भी ले लें। इन दोनों चीज़ों को आप पहले अदरक को धोकर साफ कर लें, लीमू को आप एक साइड पर रख लें। इसका आप छिलका जो है वो उतार लें, इसको क्रश कर लें। अदरक को अच्छी तरह साफ करने के बाद अब आप इसको काट लें। पहले आप इसको बड़े 2 से 3 टुकड़ों में काटें और फिर आप इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लें। देखें, इस तरह आप अदरक को बिल्कुल छोटे टुकड़ों में काट लें ताकि इसका पेस्ट बनाने में, इसको कूटने में आसानी रहे। अदरक पेट की बीमारियों के लिए बेहद मुफीद है। ये मौसमी होने वाले गले की खराश को भी दूर करता है और आपके बलगम को बिल्कुल ख़त्म कर देगा। इसके अलावा ये दांतों के कीड़े और मैदे के कीड़े को भी दूर करेगा, इनके अखराज का ज़रिया बनेगा। अदरक आपके हाजमे को भी दुरुस्त करेगा। देखें, इस तरह आप अदरक को अच्छी तरह छोटे छोटे टुकड़ों में तकसीम करें, काट लें। इस तरह के टुकड़े काटने के बाद अब आप इसका पेस्ट बना लें। इसको आप कूट भी सकते हैं या आप इसको ग्राइंड कर लें। इसको आप ग्राइंडर में या पेस्ट बनाने के लिए वाली मशीन में डाल लें। इसको ग्राइंडर में या मिक्सर में डालने के बाद साथ में 2 अदद सब्ज़ इलायची शामिल करें, ज़ीरा साबुत 1/4 चम्मच शामिल करें, काली मिर्च 10 से 12 अदद काली मिर्च के दाने इसमें डाल लें। साथ में 2 से 3 अदद लौंग इसमें डाल लें। अब आप इसमें दालचीनी के छोटे छोटे टुकड़े, आपने बड़ा या सख्त टुकड़ा नहीं लेना, आप छोटे छोटे टुकड़े को इसमें शामिल करें और फिर आप इसमें थोड़ा सा पानी डाल लें। पानी डालने के बाद आप इसका ढक्कन बंद करें और इसको आप अच्छी तरह पीस लें। इसको आप अच्छी तरह ग्राइंड करें ताकि इसका पेस्ट जो है वो बन जाए। इसको आप इतनी देर तक ग्राइंड करें कि ये बिल्कुल नरम पेस्ट हो जाए, इसके अंदर गिल्टी बिल्कुल ना हो। जितना आप इसका अच्छा पेस्ट बनाएंगे इतने ही रेसिपी जो है वो अच्छी तैयार होगी। अगर आपका पेस्ट अच्छा बनेगा तो आपको इसे भुनने की या छानने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर आपका पेस्ट सही नहीं होगा, अदरक जो है वो बड़ा बड़ा होगा, तो आप इसको भून लें। इसको आप भूनकर बर्तन में डाल लें। देखें, हमारा पेस्ट जो है वो बहुत अच्छा तैयार हुआ है, इसलिए हम इसको भून नहीं रहे। इसको आप इस तरह का पेस्ट अगर आपका भी तैयार हो जाए तो आप भुने नहीं, वरना आप इसको भूनकर शामिल कर लें। इसको आप डालने के बाद बाकिया बर्तन में थोड़ा सा पानी डाल लें, इसको साफ करके इसमें दोबारा से डाल लें। अब आप इसको चम्मच चलाकर मिक्स करें और इसे पकने दें। जब पानी बॉयल होना शुरू हो जाए तो आप इसमें काला नमक 1/4 चम्मच शामिल करें। साथ में आप वाइट नमक 1/4 चम्मच डाल लें। दोनों नमक आप टेस्ट के मुताबिक डालने के बाद अब आप इसमें हल्दी पाउडर आधा चम्मच शामिल करें। इन सब चीज़ों को डालने के बाद आप इसमें अच्छी तरह मिक्स करें और इसको आप 3-4 मिनट तक पकने दें, यहाँ तक कि इसका पानी खुश्क हो जाए और अदरक जो है वो अच्छी तरह तैयार हो जाए। जब इस तरह का अदरक तैयार हो जाए तो आप इसमें गुड़ कुटा हुआ 1 कप शामिल करें। गुड़ की जगह आप शक्कर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पास गुड़ या शक्कर नहीं है तो आप इसमें चीनी भी डाल सकते हैं। इसको डालने के बाद आप इसको चम्मच लाएं और इसको आप अच्छी तरह मिक्स कर लें। इसको आप इतनी देर तक पकाएं कि गुड़ का पानी जो है वो खुश्क हो जाए। इसको आप इतनी देर तक पकाएं कि गुड़ जो है वो अच्छी तरह इसमें नरम हो जाए और गुड़ पानी के अंदर अच्छी तरह हल हो जाए, पिघल जाए। देखें, जब इस तरह गुड़ जो है अच्छी तरह पिघल जाए तो आप इसमें 1 चम्मच घी डाल लें। घी डालने के बाद आप इसको मिक्स करें अच्छी तरह। इसमें मिक्स करने के बाद अब आप इसमें 1 अदद लीमू लें। इसको आप काट कर इसके बीज निकाल लें और फिर आप इसका रस शामिल करें। नींबू का रस डालने के बाद आप इसको अच्छी तरह मिक्स करें और इसे पकने दें। साथ में आप चम्मच चलाती जाएं यहाँ तक कि ये अच्छी तरह गहरा हो जाए। आप थोड़ा सा चूल्हा जो है वो तेज़ कर लें। इसे आप नॉर्मल
आंच पे पकने दें। आप देखेंगे कि जैसे जैसे ये ऊपर उठना शुरू हो गया है तो ये गहरा होना भी शुरू हो चुका है। अब इसको इतनी देर तक पकाएं कि ये एक तार तार बन जाए, ये मोती की तरह बन जाए। साथ में आप इसको चम्मच लाते रहें, हरकत देते रहें और इसे 3-4 मिनट तक पकने दें। आप देखें अब ये गहरा हो चुका है। जब ये इस तरह का गहरा हो जाए तो आप पानी में डालकर इसको चेक कर लें। अगर ये फैल जाए तो समझे कि ये तैयार नहीं हुआ। इसको आप मज़ीद पकाएं। अब आप इसको इतनी देर तक पकाएं कि ये अच्छी तरह गहरा हो जाए, ये एक गचक की तरह बन जाए, चीड़ की तरह बन जाए। आप देखें कि अब ये इसका कलर भी चेंज होता जा रहा है और ये गहरा भी होता जा रहा है। साथ में आप चम्मच चलाती रहें ताकि जले ना, ख़राब ना हो। जब बर्तन से अलग होना शुरू हो जाए तो समझ लें कि अब ये तैयार होने के करीब हो चुका है। देखें इस तरह आप इसको खूब अच्छी तरह पका लें और गहरा कर लें। जब इस तरह का तैयार हो जाए तो आप इसको चेक करने के लिए कि सही तैयार हो चुका है, आप इसको दोबारा पानी में डालें। अगर ये फैले नहीं, अब आप देखेंगे कि ये बिल्कुल फैला नहीं है, आप इससे पानी से निकालेंगे तो ये गचक की तरह, चीड़ की तरह इकट्ठा होना शुरू हो जाएगा। अगर इस तरह का बनना शुरू हो जाए तो समझ लें कि ये बेहतरीन तैयार हो चुका है। अब आप चूल्हा बंद कर दें। प्लेट या ट्रे में इसके नीचे आप पेपर रखें। अगर आप पेपर नहीं रखना चाहते तो आप इसकी सतह पर घी लगा लें और फिर आप चम्मच की मदद से थोड़ा सा इसमें गोल सी टिक्की बनाते जाएं। देखें आप इसको थोड़ा थोड़ा करके चम्मच के साथ डालते जाएं और इसकी गोल सी टिक्की बना लें। इसी तरह आप इसको डालते जाएं। ख्याल रहे कि इसको आपने ठंडा नहीं होने देना। अगर ये ठंडा हो जाएगा तो जम जाएगा और इसको टिक्कियाँ बनाने में मुश्किल पेश होगी। जब ये चम्मच से उतारना मुश्किल हो जाए तो आप दूसरा चम्मच साथ यूज़ करें और इसके साथ आप चम्मच से अलग करके इसकी टिक्कियाँ बना लें। देखें इस तरह आप इसके गोल सी टिक्कियाँ बनाकर इसको आप छोड़ दें। अगर आपने इसको इसी तरह रखना है तो आप इसको इसी तरह 10 मिनट के लिए छोड़ दें। लेकिन अगर आपने इसके बाउल बनाने हैं तो फिर आप इसको इसी तरह सेट करने के बाद उसी टाइम 2 मिनट के बाद उतार लें और इसको आप चम्मच के साथ या किसी भी चीज़ के साथ प्लेट से अलग करें और फिर इसको दोनों हाथों पर घुमाकर बोल सा तैयार कर लें। देखें इसको आप घुमाकर गोल सा बाउल बना लें। इसी तरह आप इसके सारे बाउल तैयार कर लें। आप इसको बाउल की शक्ल में भी बना सकते हैं या आप इसके गोल टिक्की की शक्ल में बना सकते हैं, ये आपकी अपनी मर्जी है। अगर ये टिक्की जम जाएगी तो फिर ये गोल बॉल नहीं बनेगा। इसको आप इसी तरह जल्दी से घुमाकर इसके बॉल तैयार कर लें और सारे बॉल आप इसी तरह तैयार करते जाएं। देखें इस तरह आप इसके आसानी के साथ बॉल या टाफियों की शक्ल में बना लें और फिर आप इसको इसी तरह थोड़ी देर के लिए पड़ा रहने दें ताकि ये सेट हो जाए। कुछ देर के बाद आप देखेंगे कि ये कितनी अच्छी टाफी की तरह, बॉल की तरह तैयार हो चुकी है। आप इसको बॉल की शक्ल में या टाफी की शक्ल में, गोल टिक्की की शक्ल में बना लें। देखें कितनी अच्छी, मज़े की भी है और मुफीद भी बहुत है। खाने में बहुत ही टेस्टी और नज़ला ज़ुकाम के लिए बहुत ही मुफीद घरेलू नुस्खा है। आप इसको बनाएं, बनाकर एक दफ़ा रख लें। पूरी सर्दियाँ आपके घर में बच्चों या बड़ों किसी को भी नज़ला ज़ुकाम या कोई भी गले की खराश का मसला हो तो आप इसे एक बाउल लें, इसको आप चूसते जाएं। इसको आप खाएं नहीं, आप जैसे जैसे चूसते जाएंगे तो आपका गले की खराश जो है वो बेहतर होती जाएगी। इसके अलावा आपके ज़ुकाम का, नज़ले का मसला भी ठीक होगा। इसके अलावा आपके पेट की बीमारियों को भी ये दूर करेगा। बेहद मुफीद और मज़ेदार नुस्खा है। आप एक दफ़ा बनाएं और डॉक्टरों से निजात पाएं। महंगी दवाइयाँ खाना भूल जाएंगे जब ये मज़ेदार रेसिपीज़ बनाएंगे। आप इसको महफूज करने के लिए आप इसको शीशी में डालकर महफूज कर लें। इसको शीशी को आप धोकर अच्छी तरह साफ कर लें। इसमें आप डालकर इसको महफूज कर सकते हैं या आप इसको कोई भी पेपर लें,
बटर पेपर लें या कोई भी पेपर लें, इसके अंदर रखकर इसको आप दोनों साइडों से फोल्ड कर दें तो इसको आप महफूज कर लें। देखें इस तरह आप इसको बनाकर रख लें, या इसको आप बॉल की शक्ल में बनाकर रख लें, या आप इसको इसी तरह पेपरों में फोल्ड करके रख लें। उम्मीद है कि आप लोगों को मेरी रेसिपीज बनाने का तरीका अच्छा लगा होगा, नुस्खा बनाने का तरीका पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। अब मुझे इजाज़त दें, फिर मिलते हैं एक नई और मज़ेदार रेसिपीज के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।